हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय स्टडी विद सरल क्लासेस में। जैसा कि मैं आपको बता दूं, यूपीएसआई टाइपिंग टेस्ट के संबंध में एक जो है नोटिस जारी किया गया है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा की सीधी भर्ती 2020 की चयन प्रक्रिया के अंतर्गत कंप्यूटर टंकण परीक्षा एवं अशुलिपिक परीक्षा की प्रक्रिया। आप दिनांक देख लीजिए 22 दिसंबर 2021। तो जैसा कि यह पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है कि कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकण तथा कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकण इंस्प्रिट कीबोर्ड का प्रयोग करते हुए यूनिकोड आधारित या विभागाध्यक्ष द्वारा यथावहित किया जाएगा। ये देख लीजिए, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है कि पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, इसमें आपका टंकण की भाषा, इसमें आपकी अंग्रेजी टंकण और हिंदी टंकण दोनों होगा। आप गति देख लीजिए, अंग्रेजी टंकण के लिए जो है शब्द जो है 30 शब्द होने चाहिए प्रति मिनट, और हिंदी टंकण के लिए आपके जो है 25 शब्द होने चाहिए प्रति मिनट। इसमें आपका कुल जो समय रहेगा वो 15-15 मिनट रहेगा। और टंकण के लिए दिए गए कुल शब्द लगभग जो है आपके अंग्रेजी के लिए 500 शब्द और हिंदी के लिए 400 शब्द। इसमें शुद्धता, आपका एक्यूरेसी जो है वो 85 होनी चाहिए। और इन दोनों का बीच का जो समय अंतराल रहेगा वो 10 मिनट आपका जो है समय अंतराल रहेगा। ये कराने के बाद आपका जो है 10 मिनट बाद हिंदी टंकण करा लिया जाएगा। सेम आप ये देख लीजिए, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक का देख लीजिए, सेम है।